ससुराल वाले अगर अपनी बहू को डांट दें, उससे बदतमीजी करें या ऊंची आवाज में बात करें तो सबको बड़ा नॉर्मल लगता है, नहीं? हस्बैंड को भी बड़ा नॉर्मल लगता है। ये ज्यादा से ज्यादा हस्बैंड पता है क्या कहता है कि इग्नोर करो ना तुम इनको, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। लेकिन वहीं अगर बहू ससुराल वालों से ऊंची आवाज में बात करे या कोई बदतमीजी कर दे तो सबको बहुत बुरा लग जाता है। इवन हस्बैंड भी बोलता है, हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी मेरे घर वालों से ऐसे बात करने की। बीवी के लिए उससे कभी नहीं कहा जाता अपने घर वालों को कि हिम्मत कैसे हुई आपकी मेरी बीवी से ऐसे बात करने की।